हेलो मिस्टर दिलदार, प्लीज पिक अप द कॉल। दिलदार जी, आपके चाहने वाले का कॉल आया है। मिस्टर दिलदार, प्लीज पिक अप द कॉल। कोई आपको तहे दिल से याद किया है दिलदार जी। कृपया जल्दी से कॉल उठाइए और बात कर लीजिए। आपका कोई बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं आपसे बात करने के लिए। मिस्टर दिलदार, प्लीज पिक अप द कॉल। कोई आपसे बहुत ही अर्जेंट बात करना चाहते हैं। दिलदार जी, जल्दी से कॉल उठाइए, नहीं तो कॉल कट जाएगी।